आज हम सुबह से दौड़ भेजे हैं और उते सालों पुराना रोड रोलर मिल जाए ऐसी तो हमने कम सोची तक नहीं थी। सुबह 5 बजे उठकर कंघी करते हैं और निकल जाते हैं रोड की तरफ घूमने के लिए। रोड पर बैरिकेड रखे थे, इनको पार करते हुए तारों का शहर दिखता है। थोड़ा आगे चलने पर बहुत पुराना रोड रोलर मिलता है। इसको देखने के बाद दौड़ना चालू करते हैं। कुछ देर तक दौड़ के घूमने के बाद वापस घर आने लगते हैं। तभी बहुत खूबसूरत नजारे देखने को मिलते हैं और तारों का शहर भी। और थोड़ी देर घूमते घूमते घर पहुंच जाते हैं।